परमपिता परमेश्वर, माता पिता और सद्गुरु श्रीमान भगवान सिंह जी रोल साहब सर के चरणों में सादर वंदन करते हुए मैं आपके सामने अपनी वाणी प्रस्तुत करता हूँ। आप सभी को वंदन, जिनके जिनके हृदय में उस परमपिता परमेश्वर का ईश्वरीय अंश विद्यमान है। चारण व राजपूत, दो देह व एक आत्मा, दोनों का सदियों से अटूट सनातन संबंध। एक ने कहा तो दूसरे का कटा हुआ सिर भी हड़हड़ कर हंसने लगा। दोनों ही समाज व राष्ट्र की रक्षा करने वाले तथा मानवता के प्रबल पोषक। एक दूसरे ने मिलकर साहित्य, इतिहास, संस्कृति का पोषण करते हुए वीरता, शौर्य व त्याग की कीर्ति आयाम स्थापित किए। दोनों ही समाज शक्ति से अनन्य उपासक, दृढ़ विश्वास व आत्मबल से परिपूर्ण, जिसके बलबूते गड़े हैं इन्हें गौरवशाली अध्याय, जो प्रत्येक व्यक्ति में नूतन प्रेरणा का संचार करते हैं। लेकिन वर्तमान युग में दोनों समाजों के आपसी संबंध थोड़े असामान्य होते जा रहे हैं, लेकिन धरित्री कभी बीज नहीं खोती। जी हाँ, धरित्री कभी बीज नहीं खोती। आज भी इन मीठे सनातन संबंधों के कुछ रुखाड़ू आधुनिकता की आंधी के समक्ष डटकर खड़े हैं, जो आश्वस्त आंधी के समक्ष डटकर खड़े हैं, जो आश्वस्त करते हैं कि अभी भी चूल्हे में चिणखें शेष है। जी हाँ, अभी भी चूल्हे में चिणखें शेष है। सकवी भणे सिसोदिया, रजवट उठगी रीत, चारण चिलो छोड़ियो, पाड़ी उल्टी प्रीत। एक कविता आप रे स्वामी, वो चारण की कर मुन होया, जिन रे छंदाने सुनता ही आख्या में रगत उतरा, तो आखर आखर में हो जा दो सुरारे मन ने वो भातो, सुरसात जन रे कंठ सदा उबा ही हेले आती ही। वो चारण की कर मुन होया, वो चारण की कर मुन होया, जिनसु सौरभ सरसाती ही। जी हाँ, जिनसु सौरभ सरसाती ही। एड़ ऊपर मर जादा गौरव, शब्द तणी नित चणगारी, मात भामरो मौन बदावण, बबका ईजन चणगारी, गर्भीली जसरी गाथावा मांडण समसेरा चमकाई, जब जद पड़ी जरूरत चारण रजपूती ने जगवाई, कलम कोरणी काट कसीदा खड़गा खड़गड़ खड़काती ही। वो चारण की कर मुन होया, वो चारण की कर मुन होया, जिनसो सौरभ सरसाती ही। आगे जाए कविता सू, जो ओज सदाई जगवाता, धरा धर्म ने राखण सूरा रण खेता में अड़ जाता, थामण कटक अरिदल दड्डण, थामण कटक अरिदल दड्डण, शब्द सरिता छड़काता, रणबंका गर्भीली वाणी सुनता ही जा टकराता, रणपथ में चारू मेर उणारो रव जयकारा गूंजाती ही। वह चारण की कर मुन होया, जिनसो सौरभ सरसाती ही। खरी खरी मुंडे खड़कानी, सांच कूड़ने के सही, दाखी जो दुनियन में देखी मुड़के जड़ पर आज मही, कांपत कांधे राखे हमेशा, भीड़ पड़नता भिड़ जाता, रगत भणा कलमरी स्याही, अखियाता जो लिख दाता, पीढ़ी पीढ़ी प्रीत पुरातन अंत समय पसराती ही। वह चारण की कर मुन होया, वह चारण की कर मुन होया, जिनसो सौरभ सरसाती ही, जिनसो सौरभ सरसाती ही। छंद रचाता सरस सांतरा, भात भातरा भाव भरा, कटियोड़ा सिर भी हंस जाता, धड़ धड़ जाता जाए परा, धनी बातरा अरबा जीगर लूठा कारीगर कीर तरा, बिरला निसंग निर्भय नरवा, गीत गावता वीर तरा, जड़ता स्वाभिमान लियोड़ो, जड़ता स्वाभिमान लियोड़ो, बन देवड़ेरी भाती ही। वह चारण की कर मुन होया, जिनसो सौरभ सरसाती ही। डिंगल भाषा रे बारे में मारा विचार, और डिंगल केवल भाषा कोनी। जी हाँ, और डिंगल केवल भाषा कोनी, अहे जुगा जुमारी पोखी जन परतक प्री, जड़ परगड़ प्रीता पोखी, राखण रजबटेरी मर जादा जन छलका जो नेहणु, तो ममताली बण रूपाली बण गाया के गीत भमरा, जन रे छंदा ने सुड़ता ही आंख्या वे जाती राती, तणा तारा थोड़ा डोरा हड़ हड़ करता पड़ता माता, गावे आज पुराणी गाथा, वा पाना की कर वेग्या खाली, जन में वीर तणा दुहा अर्था था, हरख कोट कर दीना माथा, गर्भ तणी गवाही गाता, और डिंगल सुरसत है खरे गुणा अर मर जादारी, इनमें मर इनमें भरियोड़ो, इनमें रचियोड़ो, इनमें रमियोड़ो, सत सूरों रो पत सत्यों रो, आखर आखर उजल कीर्त खांडे खांडे खड़बड़ता खीरा, पग पग फैली है कर्तव्यों री कौनी, और डिंगल केवल भाषा कोनी, और डिंगल केवल भाषा कोनी, उदास ठे पसरियो छंदारो गुंजास गुंजास गजब है दूहोरी, कलम कटार रे साथे राखे अठेरा मिणिया मिणिया मोती, भाठा भाठा साखी है, और डिंगल केवल भाषा कोनी, और डिंगल केवल भाषा कोनी, पहचानी है गीत प्रीतरी आवे गंगा जीत रीतरी, जुगा जुगारे समंदर में सिमटी है जात्रा पीढ़ियारी पुरखारी, मंदर मुमदरी पग पग पड़तारी उठतारी,
और खुणखणियों हैं और खुणखणियों हैं बालपणे रो और डिंगल केवल भाषा को नहीं और डिंगल केवल भाषा को नहीं और जान है दीप जी रणदेरी काणी है महेंद्र छायण री वाणी है काड़ू जी गंगे सररी और सुरसत है कवियों रे कड़कड़ करते कंठौरी और हमारी अथारी और सगड़ा की मायड़ है और डिंगल केवल भाषा को नहीं और डिंगल केवल भाषा को नहीं। धन्यवाद।